सेंट्रल न्यूज एजेंसी फोकस ताइवान की रिपोर्ट के अनुसार सोमवार को केवल 9 मिनट के भीतर पूर्वी ताइवान में शॉफिंग टाउनशिप हुलियन काउंटी में 5 बार भूकंप के तेज झटके महसूस किए गए। कहा जा रहा है कि सोमवार की रात भर में करीब 80 बार से ज्यादा भूकंप के तेज झटके महसूस किए गए हैं। इनमें सबसे ज्यादा तीव्रता 6.3 और 6 दर्ज की गई। भूकंप के कारण हुलियन इलाके में 2 इमारतों को नुकसान पहुंचा है। इनमें एक बिल्डिंग ढह गई तो वहीं दूसरी सड़क की तरफ झुक गई है। ताइवान के साथ ही जापान, चीन और फिलीपींस में भी हल्के झटके महसूस किए गए हैं। बने रहिए प्रदेश टुडे वीडियो न्यूज के साथ। धन्यवाद।